बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं स्वीट चिकन स्पैगेटी बॉल्स। उसके लिए हमें चाहिए 2 टीस्पून सॉल्ट और 1 कप मटर और 1 केजी हमें चाहिए चिकन बॉयल और शेड किया हुआ, 2 टीस्पून ब्लैक पेपर चाहिए और हमें 1 एग चाहिए और इसके अलावा हमें मायो जो है वो 1 कप चाहिए, मायोनीज़, ठीक है। और हमें ग्रीन चिलीज़ क्रश्ड और ये नूडल्स हैं, तो कोरिएंडर फ्रेश भी चाहिए क्रश्ड, और गाजर जो है वो हमें 2 चाहिए और वो भी बॉइल्ड और क्रश्ड। तो अब नूडल्स के ये मैंने बॉईल कर ली थी और इस तरह छोटे छोटे उसके कट कर लेना है, उसको पीस कर लेना है। तो उसके जो है वो उसमें अंदर हम ये चिकन ऐड करेंगे जो मैंने बॉईल कर लिया था, फिर क्रश कर लिया, इसको श्रेड कर लिया है। अब इनको थोड़ा सा मैं मिक्स करूँगी, पहले आपस में अच्छी तरह से इनको मिक्स करना है ताकि नूडल्स जो नीचे से भी हमने उठा के इस तरह से मिक्स करनी है ताकि रह ना जाएं। अच्छी तरह से चिकन और नूडल्स को आपस में इस तरह से जोड़ना है, ठीक है। अब इसमें मैंने डाल दी हैं बॉयल और क्रश्ड की हुई जो कैरेट्स थी, 2 मैंने ली थी, तो अब मैं वो डाल रही हूँ। इसके बाद मैंने मटर ले लिए और मटर को बॉईल किया और उनको चपट्टा कर लेना है, यानी कि उनको अच्छी तरह से उनको दबा लें, यानी मटर को अच्छी तरह हमने इस तरह से दबा लेना है। और अब इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है फ्रेश कोरिएंडर और ग्रीन चिलीज़ जो मैंने क्रश की थी उनको डाल देना है। और इसके बाद मैं इसमें काली मिर्च डाल रही हूँ। फिर मैं इसमें अब ये देखें नमक मैंने ऐड कर दिया है। इस एंड में मैंने डाला है मायोनीज़। मायोनीज़ मैंने 1 कप लिया था, तो अब इसको भी हमने इसमें ऐड करके तो इन तमाम चीज़ों को मैंने अच्छी तरह मिक्स करना है। अच्छा, अच्छी तरह से अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। मेक श्योर कि आपके हाथ साफ़ हों, और क्योंकि आजकल आपको पता है जम्स का भी ख़तरा है, तो इस वजह से हाथ साफ़ होने चाहिए। इस तरह से देखिए मैंने सब चीज़ों को मिक्स करके तो ये गोल गोल इस तरह स्पैगेटी बॉल्स बना लिए। अब इनको फ्राई कर दिया है एग में डिप करके। ऑयल थोड़ा तेज़ होना चाहिए गरम, फिर हम इसको दरमियानी आंच में करेंगे और फिर इसको हम इस तरह से फ्राई करते जाएंगे। एक एक करके मैंने डाल दिए हैं सारे, ये देखें इस तरह से। और अब मैं इनको, ये देखें ये कलर आया है और मैंने निकाल दिए हैं। साथ साथ आपने पलटना भी है इनको, और इस तरह से निकाल दें। ये रेडी हैं। तो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट भी किया। तो ये देखिए मैंने इन चिकन बॉल्स को जो है वो मैंने बास्केट में डाला है, जो ब्रेड बास्केट मैंने खुद बनाई है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और ज़रूर देखिएगा प्लीज़। रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें।